ही बेहतरीन एंटीबायोटिक है। आइए बात करते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। बहुत सारे बच्चों में कफ इन्फेक्शन, कोल्ड इन्फेक्शन, छाती में जमावट होना, चेस्ट कंजक्शन होना, गले में खराश होना या फिर गले में पेन होना, ये सारी समस्याएं रहती हैं। इन सभी तरह के इन्फेक्शन में आप लोग बेबी को ये सिरप दे सकते हैं। बेबी के लिए इस सस्पेंशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह सिरप बहुत ही जल्दी बच्चों में होने वाले हर तरह के इन्फेक्शन को ख़त्म करता है, हमेशा के लिए। आइए बात करते हैं पिलमॉक्स CL200 के अंदर पड़े हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें एमोक्सिसिलिन डला हुआ है 200 मिलीग्राम में, पोटाशियम क्लेवोनेट डिल्यूटेड पड़ा हुआ है क्लेविनेटिक एसिड के साथ 28.5 मिलीग्राम में। ये दोनों कंपोनेंट आपस में मिलकर बेबी में होने वाले हर तरह के इन्फेक्शन को हमेशा के लिए ख़त्म करते हैं। आइए बात करते हैं अब इसकी कंपनी के बारे में। तो पिल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। प्राइस की बात करें तो 59 रुपीज़ और 40 पैसा में आपको ये सिरप, ये मेडिसिन कहीं से भी मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। बात करेंगे अब इसके होने वाली एक्सपायरी के बारे में। तो लगभग 3 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। आइए बात करते हैं इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल आप डॉक्टर के परामर्श के अनुसार करें। डॉक्टर आपको बताएंगे बेबी के वेट के हिसाब से, उसकी एज के हिसाब से कि आपको कितनी मिलीग्राम, कितने ml मेडिसिन का यूज़ बच्चे के लिए करना है। बात करेंगे इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग बच्चे को इसकी बहुत ज़्यादा मात्रा देते हैं तो एब्डोमिनल पेन होना, डायरिया, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।